और ये फॉल देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा व्यू। सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज के ब्लॉग में टाइटल और थंबनेल में जो आपने पढ़ा है उसके साथ ही हम एक थॉट के बारे में बात करेंगे, लूजर्स एंड क्लोजर्स। तो इस थॉट का मेरे ब्लॉग के साथ क्या कनेक्शन है वो जानने के लिए आप ब्लॉग में बने रहिए। चलिए फिर सफर की शुरुआत करते हैं। तो लूजर्स वो जो किसी भी काम को स्टार्ट तो कर लेते हैं मगर फिनिश नहीं करते हैं, और क्लोजर्स वो जो किसी भी काम को अगर स्टार्ट करते हैं तो फिनिश ज़रूर करते हैं। तो इस थॉट का मेरे ब्लॉग के साथ ये कनेक्शन है कि मैं उस दिन ब्लॉग बनाने के लिए सुबह 4:30 बजे उठा और चल दिया। माइंड में कुछ नहीं था, कोई आइडिया नहीं था कि क्या ब्लॉग करना है, लेकिन फिर भी शूट स्टार्ट कर दिया। काफ़ी देर के बाद भी कोई आइडिया नहीं मिल रहा था, तो मैंने सोचा चलो रैप अप करते हैं और घर चलते हैं। लेकिन अगर मैं ब्लॉग को बीच में रैप अप करके घर चले जाता तो आई वुड हैव बीन अ लूजर, बट आई ऑलवेज वांटेड टू बी अ क्लोजर। तो मैंने डिसाइड किया कि शूट कंटिन्यू रखेंगे, और इसलिए मैंने डिसाइड किया कि चलो मॉसी फॉल्स चलते हैं। वहाँ के बारे में मैंने सुना तो था लेकिन कभी गया नहीं था। तो वहाँ पहुँचने के लिए सबसे पहले आपको मसूरी में बाहर लोगों में जाना पड़ेगा, तो वहाँ पर जेपी होटल के पास से आपको रास्ता पूछते हुए आगे जाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर जाने के लिए कोई भी माइलस्टोन या कोई भी साइन बोर्ड नहीं है। वहाँ जाने के लिए आपको रास्ता पूछते ही आगे जाना पड़ेगा, जैसा कि मैंने किया। अभी हम यहाँ ऊपर से आए हैं और जाना है नीचे मॉसी फॉल की तरफ। तो व्लॉग कंटिन्यू रखा और पूरा भी किया। दैट मीन्स आई वॉज अ क्लोजर एंड यू शुड ऑल्सो ऑलवेज बी ए क्लोजर। A always B B C closing. Always be closing. Always be closing. तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं मॉसी फॉल की तरफ, और अभी हम आए हैं वहाँ से इस रास्ते से। काफ़ी चढ़ाई है जाते वक्त यहाँ से, और पहली बार आ रहा हूँ यहाँ पर मैं। और ये देखिए कोई बिल्डिंग रही होगी यहाँ पर पहले, तो इमारत है यहाँ पर एक, और नीचे मैं देख सकता हूँ एक फॉल उस तरफ है, और छोटे छोटे फॉल्स यहाँ पर भी हैं इस तरफ, और एक मंदिर मुझे दिख रहा है नीचे। तो चलिए भी चलते नीचे। तो गाइस ये है मॉसी फॉल, जो मेन फॉल है यहाँ का। ये मॉसी फॉल यही है, और बाकी जो छोटे मोटे फॉल्स हैं यहाँ पर वो यहाँ से थोड़ा नीचे जाकर है, और वहाँ पर एक मंदिर भी है। तो चलिए फिर अब चलते हैं वहाँ पर। ऊपर से आने का, नीचे आने का रास्ता ये है, सीढ़ियों से आप नीचे आएंगे, और फिर ये मंदिर का जो एंट्रेंस है वो यहाँ से है अंदर मंदिर के लिए।
तो गाइस यहाँ पे जो मंदिर है शिव जी का, वहाँ के लिए रास्ता यहाँ से है और फॉल के लिए रास्ता आपको यहाँ से आपका। तो मंदिर में दर्शन करने के बाद तो मैंने डिसाइड किया कि वहाँ चलते हैं और दूसरे फॉल्स का क्लोजअप शूट लेते हैं, और यही डिसीजन भारी पड़ गया। और ये फॉल देखिए, यहाँ पर बहुत ही अच्छा व्यू है। तो मोबाइल पानी में गिरने के बाद मैंने फटाफट वहाँ से निकाला उसको और थोड़ी देर खोल कर धूप में रख दिया, लेकिन इतना करने के बाद भी रिजल्ट वाज 0। और उसके बाद आगे क्या हुआ वो मैं आपको बताता हूँ। तो गाइस क्या मंदिर में दर्शन करने के बाद और मॉसी फॉल देखने के बाद अब चलते वापस घर की तरफ। फ़ोन तो गया, लेकिन उसका जो मेमोरी कार्ड था वो सेफ था, जिसके कारण जो वीडियो हमने शूट करी थी वो सारी बच गई। तो कार्ड तो बच गया, लेकिन मोबाइल अभी सर्विस सेंटर पर दे रखा है और उसको देखते हैं कि आगे क्या होता है। तो आज के व्लॉग का थॉट रहा ऑलवेज बी अ क्लोजर। तो इसी के साथ व्लॉग को रैप अप करते हैं। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन टेक केयर एंड गुड बाय।